ये है पार्ट 1 ऑफ मेकिंग बिगेस्ट आरसी प्लेन इन छत्तीसगढ़। ये है 9 फुट लंबा, इसका वेट 4 किलो से भी ज्यादा है। देखने के लिए उमरी लोगों की भीड़ और इसे बनाने में लगभग 30 दिनों का टाइम लगा। देखते हैं ये प्लेन उड़ता है या क्रैश होता है। सुमित ने जुगाड़ से थर्माकोल कटर बनाया जो कि मक्खन की तरह कटिंग करता है। सबसे पहले हमने थर्माकोल कट किया, फिर प्लेन का बॉडी रेडी किया। इसका विंग बनाने में 4 दिन लग गए। ये थर्माकोल हमने मछली बॉक्स से जुगाड़ किया है क्योंकि ये काफी स्ट्रॉन्ग होता है। एक विंग का वेट लगभग 550 ग्राम है। बॉडी को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए इसके अंदर थर्माकोल लगाया। रडर और एलिवेटर भी रेडी हो गए। इन दोनों विंग्स को फिक्स करने के लिए एक लकड़ी का टुकड़ा यूज किया जिसमें स्क्रू से दोनों विंग टाइट किए। इस प्लेन का लेंथ लगभग 100 इंच है जो कि सुमित और मुझसे दोनों से लंबा है। इसके अगले पार्ट में इलेक्ट्रॉनिक सेटअप करेंगे और प्लेन फ्लाइट टेस्ट होगा।